आप बताएं क्या चीज है? ये क्या चीज है? क्या क्या करते हैं इसमें? ये आप बताएं क्या करते हैं इसमें? ये यूं यूं करके करना, हाँ, यूं यूं करके क्या करते हैं इसमें? यूं यूं करके बंद, हाँ, फिर क्या होता है? यूं करता है, हाँ, यूं करता है। इसमें क्या रखते हैं अंदर? अंदर क्या रखते हैं? तीनों अंदर है, कीनू थोड़ी रखते हैं। तीनों अंदर है, ये क्या है? ये तीनों अंदर है, कीनू कहाँ है? ये तीनों अंदर है। कीनू कहाँ है? कीनू थोड़ी है इसमें। ये तीनों, ये तीनों, ये तीनों है। कीनू नहीं है। ये तीनों है। माइक्रो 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 माइक्रोवेव माइक्रोफी माइक्रोवेव माइक्रोवेव। माइक्रो क्या करते हैं आती इसमें? इसमें दूध गर्म करते हैं ना? है ना? कॉपी से हाँ करके, हाँ कॉपी ऐसे डाल के यूं करके, हाँ। डंडा फेंक दो, डंडा फेंक दो। बंदा फेंक दिया। अच्छा, इसको बंद कर दे। आप कर दीजिए। जो लीजिए।